हाय दोस्तों, आज बात होगी हिचकी की। वो छोटी सी चीज जो बड़ी झंझट बन जाती है। अरे, हिचकी आती ही क्यों है? चलो बताते हैं। तो सुनो ना, हमारे पेट और फेफड़ों के बीच में डायाफ्राम नाम का एक मसल होता है। ये जब अचानक सिकुड़ता है, हमारे वोकल कॉर्ड्स को झटका लगता है और तभी वो आवाज आती है, हिचक। अब क्यों होता है ये सब? अरे भाई, इसके पीछे कई वजह हो सकती हैं। कभी जल्दी जल्दी खाना खा लिया, कभी खूब हंसे, या कभी ठंडी हवा भी ये करामात दिखा सकती है। और अब जरा सोचो, अगर हिचकी रुकने का नाम ही ना ले तो लोग क्या क्या नहीं कहते। पानी पी लो, डर जाओ, सांस रोक लो। लेकिन साइंस कहती है कि ज्यादातर हिचकियां तो खुद ही ठीक हो जाती हैं। तो अगली बार जब हिचकी आए तो समझ जाओ कि डायफ्राम भैया थोड़े मूड में है। वीडियो पसंद आई तो थम्स अप जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।